हो गया भाई शुरू है। हेलो गुड इवनिंग एंड वेलकम टू आपका स्टूडियो, आपका स्टूडियो विजन ऑफ एमिनेंट आर्टिस्ट श्री सुनील मल चैटर्जी। सो यस्टरडे वी शोड यू द फर्स्ट डे ऑफ डेकोपाज वर्कशॉप दैट what are the essentials of the decoupage technique, decoupage art, and how we can make those essentials at home at a very low cost. This we have done yesterday. So today I'm just giving you and I'll just telling you the basics of decoupage art. What are the basics of decoupage art? What are the things which are required in decoupage art? What are the papers which are required? What is the material on which we can do the decoupage? All these things we are going to do, we are going to learn in this workshop. So now, as you know that Artha Studio always brings time to time new activities, out of the box activities for you all, even for children, even for working ladies or housewives, and sometimes for the artists also, budding artists also, we bring so many knowledgeable things, interesting things, so that people can learn. That is our main motto. So now, not wasting much of your time, let's then start. I just told you yesterday also, I'm repeating today also, the decoupage is basically a French technique where we cut the papers and paste it on any surface, and after that we just either decorate it with some accessories, like with some frills or some cotton or some satin ribbons like that, or sometimes we even paint the things. So that is basically what decoupage is. So now the first thing which has been required to do the decoupage is the gesso, which I already told you yesterday about the gesso. That is how we can make the gesso. That also I told you in my last yesterday's workshop. I told you that how we can make the gesso also, right? So then the second thing, the gesso is basically is the primer. Primer means giving white color to the particular surface. Whichever surface you are using, you have to give a white color, you have to give a premier color to it, so that it can be easily, it can be very well, very nicely protected. It can be protected only when you apply a primer on it. So gesso basically acts as a primer. Then the second thing which comes here is the chalk color. So chalk color also I had shown you yesterday how we can make the chalk colors. These are the basically chalk colors. Different chalk colors are available in the market. When you go and buy the tissues or the paper which has been required for making this decoupage art, so you can buy the chalk colors according to that match with that particular paper. So these are the colors. I had a few colors. This is the Indian yellow color. This is Indian yellow. This is creamy cream color. This is the cream color. Then I have white color. Then I have orange and other colors also. This is the white color. And then this is a baby pink color. This is baby pink color. So all these colors I have. But at the same time, I told you that how we can make this chalk colors at home. Yesterday I just gave that description also. So this is basically the chalk color. And the basic also I told you that we have to, all the time we have to shake it. Whatever material you are using for art, you have to shake it well, so that you get the proper proportion of everything. So this is the chalk color of pink color. So like this you can make chalk color of any color,
any color you can make a chalk color. In the market you buy these chalk colors for 120 to 150 for a single bottle. And if you make it at home, it costs hardly 25 to 50 rupees, not more than that. So when you are making it at home, in the cost of 150, you can make 3 bottles. 3 types of colors you can make. So that also I showed you. Now the third thing which has been required is the Mod Podge glue. It's a Mod Podge glue. It is not the natural glue. Why we are not using the natural glue? Because natural glue sticks to it and it will create a lump. It basically creates a lump beneath the paper. This paper ko aap surface ke upar use kar rahe hain. Beneath the paper agar hum usko bichha rahe hain to wo lumpy lumpy ban jata hai. Usme lumps se aa jate hain aur un lumps ki wajah se hi वो सारा जो है आपका वो खराब हो जाता है. इट वोंट लुक गुड, अच्छा नहीं लगता है वो. सो फॉर दैट इट इज अ मॉड पॉज ग्लू. मॉड पॉज ग्लू इज नथिंग. वी कैन मेक दिस मॉड पॉज ग्लू एट होम वेरी इजीली. अब मार्केट में भी आप मॉड पॉज ग्लू लेने जाते हो तो 400 टू 500 रुपीस लगते हैं, बट वी कैन मेक दिस मॉड पॉज ग्लू एट होम. ये हमने कल बनाया था. दिस मॉड पॉज ग्लू वी मेड यस्टरडे. कल के हमारे वर्कशॉप में हमने ये मॉड पॉज ग्लू बनाया था एंड दिस मॉड पॉज ग्लू कॉस्टेड मी ओनली 25 रुपीस. व्हाट आई हैव यूज्ड हियर, आई हैव यूज्ड जस्ट द वाइट ग्लू, फेविकॉल एमआर एंड वाटर इन 2:1 रेशियो. बस दैट्स इट. नाउ माय मॉड पॉज ग्लू इज रेडी. राइट, देन we also need sometimes texture paste. Texture paste also you can make very easily at home. Yesterday we made the texture paste. This was the texture paste what we made yesterday. Right? So this was all about the accessories, all about the color and the painting which we have been needing. So that is all about. But now we come to the surface. What type of surface can we use to do decoupage? Sometimes many queries comes to me that can we use wood, can we use plastic, can we use thermocol, can we use any other surface? Yes, you can use any surface to do this decoupage art. For example, you can use this plastic glass, this disposable glass you can use for this for doing the decoupage. Then you can use this MDF sheets or a simple wood log can be used to do the decoupage work. These are all the MDF sheets. These are all the MDF sheets of any shape. You can use it of any shape. Uske upar hum decoupage karte hain and then you can use it as a brooch or you can use it as a pendant or whatever. Right? Then we can use this. Gharon mein is tarah se, kaiyon ke gharon mein aise honge, is tarah ke boxes honge aapke paas. Like chocolate box, cookies box, is tarah ke boxes honge. You can use these tin boxes. You can use these tin boxes to do decoupage. Decoupage करने के लिए आप इन tin boxes का भी use कर सकते हैं. Right? So we will just show you how we can do it tomorrow. कल हम इस activity को करेंगे. And then we can use the ceramic cups. Ceramic cups can be used. कई बार क्या होता है, ऊपर से खराब हो जाते हैं, कई बार crack पड़ जाते हैं, फिर वो हमारे किसी use के नहीं रहते हैं. फिर हम क्या कर सकते हैं, इन कप्स के ऊपर वी कैन डू द डेकोपाज वर्क. हम इसके ऊपर डेकोपाज कर सकते हैं और उसके बाद हम वी कैन यूज इट एज अ प्लांटर. हम इसमें प्लांट्स लगा सकते हैं, हम इसमें कोई दूसरी एक्टिविटी कर सकते हैं. एनी वे वी कैन डू लाइक दिस. सो दिस इज ऑल्सो अनदर दिस थिंग. राइट, एंड देन वी हैव गॉट दिस थिंग. We have got this terracotta. This is simple terracotta. This is a terracotta glass.
कुछ भी आप कई बार मार्केट में जाते हैं, मार्केट में आप लोगों को कई बार आप फालूदा या लस्सी या कुछ ऐसी चीज हमारे को वो कुल्हड़ में दे देते हैं, कुल्हड़ में देते हैं। आजकल तो चायोस में भी बहुत ज्यादा इस चीज का वो है, फैशन है। इफ यू गो टू द चायोस एंड यू आस्क फॉर अ कप, आस्क फॉर अ टी, देन दे जस्ट प्रोवाइड यू द टी कुल्हड़। तो मैं क्या करती हूँ, मोस्टली आई डोंट फेंक कर नहीं आती हूँ वहां पे, मैं आई जस्ट ब्रिंग देम बैक एट होम, घर में लेके आती हूँ। उसकी इनकम कैसे हम यूटिलाइज कर सकते हैं, सो दीज आर हाउ वी कैन यूटिलाइज दीज कुल्हड़, ठीक है ना। ये भी हम लोग अर्दन पॉट्स जो हो गए इनका भी हम यूज कर सकते हैं, इनका भी हम डेकोपाज कर सकते हैं, मैंने ऑलरेडी कर रखा है, यू कैन यूज दैट ऑल्सो। इवन द कई बार क्या होता है, इवन द विजिटिंग कार्ड्स, कई बार हमारे पास विजिटिंग कार्ड बहुत ज्यादा हो जाते हैं, तो आप उन विजिटिंग कार्ड्स का भी डेकोपाज करके यू कैन मेक बुकमार्क्स, आप उनके बुकमार्क्स बना सकते हैं। ये विजिटिंग कार्ड्स हैं, विजिटिंग कार्ड्स के ऊपर भी आप डेकोपाज कर सकते हैं, डेकोपाज करके आप इसके बुकमार्क्स एंड ऑल इससे भी आप बना सकते हैं, इससे भी आप क्रिएट कर सकते हैं, एनीथिंग एनी वे यू कैन क्रिएट। सो ये तो हो गया आपका कहता, यस। Then comes the, ये जो आते हैं घर में दही के, आपके आते होंगे दीज बॉक्सेस, वीटा की दही, अमूल की दही, इस तरह के कंटेनर्स में आते हैं। सो यू कैन यूज दीज कंटेनर्स ऑल्सो, यू कैन यूज दीज प्लास्टिक कंटेनर्स फॉर डूइंग डेकोपाज, इसके ऊपर जेसो करके देन यू कैन यूज दिस प्लास्टिक कंटेनर्स टू डू द डेकोपाज वर्क। देन देयर आर स्मॉल बॉटल्स, इस तरह के बॉटल्स आते हैं, दीज आर द ग्लास बॉटल्स। ये भी आप कहीं पर भी आप जाते हैं, लाइक अंकल जैक्सन में जाते हैं या कहीं और जाते हैं, दे गिव यू दिस थिंग, दिस टाइप ऑफ, उसमें शेक्स वगैरह देते हैं, इस तरह के बॉटल्स में देते हैं। सो वी कैन यूज दोज बॉटल्स, इसके जो कैप्स हैं इसके ऊपर भी हम कर सकते हैं, दीज आर द कैप्स, दीज आर द कैप्स, और इन कैप्स के ऊपर भी हम लोग जो है डेकोपाज करके इसको बहुत अच्छी तरह से हम इन्हें वो बना सकते हैं। सो दिस इज ऑल्सो दैट। देन द जैम बॉटल्स आर देयर, जैम बॉटल्स आर देयर, ये जो जैम के बॉटल्स हैं इसके ऊपर भी हमने ये डेकोपाज किया हुआ है, देखिए, और इसके हमने लिड के ऊपर भी हमने डेकोपाज किया हुआ है, वी हैव डन द डेकोपाज ऑन द लिड ऑल्सो, ऑन द लिड ऑल्सो वी हैव डन द डेकोपाज। तो आप किसी भी तरीके से किसी भी सरफेस के ऊपर जो है डेकोपाज कर सकते हैं। देन द प्लेन सिंपल बॉटल्स, तो फॉर डेकोपाज यू कैन यूज एनी सरफेस, any surface। ये एक I'll just show you, ये एक मेरे पास ढक्कन था, it was a cover of a container, container तो टूट गया और ये ढक्कन रह गया मेरे पास। sometimes आपके पास भी रहते होंगे ऐसे, तो आप इसको भी easily इसके ऊपर decoupage करके you can use it as a coaster, you can use it as a cover, इसको cover कर लिया आपने, किसी को पानी पीना है आपको थोड़ी देर बाद पीना है, आपको चाय पीनी है थोड़ी देर बाद पीनी है, तो व्हाट यू कैन डू, यू कैन ब्रिंग दैट टी, यू कैन कीप इट ऑन द टेबल, आपको जल्दी कहीं जाना है आप उसके ऊपर एकदम से उसको लगा दीजिए, उसको ढक दीजिए, ये देखिए आपका ये कवर तैयार हो गया, आपका ये कवर बन गया। पानी आपको अभी नहीं पीना है, थोड़ी देर बाद पीना है, पानी को रखकर उसके ऊपर इसको लगा दीजिए, ये आपका कवर बन गया। सो यू कैन यूटिलाइज दैट, इनके लिड्स को आप यूटिलाइज कर सकते हैं। कई बार क्या होता है, कई बार व्हेन यू गो टू द हम लोग टेक होम मंगवाते हैं, कई बार हम लोग ऑर्डर मंगवाते हैं फूड का जोमैटो से या कहीं से भी मंगवाते हैं, तो वो जो प्लास्टिक के जो कंटेनर्स देते हैं हमारे को, उन कंटेनर्स के ऊपर जो लिड होती है उस लिड को भी हम यूटिलाइज कर सकते हैं फॉर मेकिंग डेकोपाज, और उसके भी उस लिड से हम लोग उसका कवर बना सकते हैं। वी कैन मेक टी पोस्टर, वी कैन मेक द कवर over the glass, over the cup, किसी भी चीज के लिए। So these are, that means any material is suitable for that। आप किसी भी तरह की कोई भी material जो है उसको use कर सकते हैं to have decoupage, decoupage को करने के लिए कोई भी surface आप use कर सकते हैं। Surface is a no binding, surface की कोई binding नहीं है, right? अब हम आ जाते हैं एप्लीकेशन, एप्लीकेशन के लिए हमें जरूरत क्या होती है, ब्रशेस। मेन एप्लीकेशंस के लिए वी यूज ब्रशेस। सो व्हाट टाइप ऑफ ब्रशेस कैन वी यूज
to apply the colors, to apply gesso, to apply, yes, one more thing, जब सारा कुछ हो जाता है उसके बाद हम वार्निश करते हैं इसको. This is a simple camel varnish, camel artist varnish. You can buy even Asian paint का आपको वहां से भी वार्निश मिल सकता है. हार्डवेयर की शॉप्स में से भी आप बड़ा बड़ा जो है बॉक्स वार्निश का जो है एक टिन लेकर आके रख सकते हैं. इतना ज्यादा कॉस्टली नहीं होता है. सो ये भी आप इस तरह के वार्निश भी आप यूज कर सकते हैं. इवन यू कैन गेट द स्प्रे वार्निश ऑल्सो. दिस इज बॉस्नी का स्प्रे वार्निश है. इवन यू कैन यूज दिस बॉस्नी स्प्रे वार्निश ऑल्सो टू डू द थिंग, है ना. स्प्रे वार्निश से भी आप कर सकते हैं. वार्निश से क्या होता है, आप उस चीज को बिल्कुल सील कर देते हैं. आपने जो भी किया है, जो भी पेस्ट किया है, जो भी डेकोपाज किया है, सो यू जस्ट सिंपली सील इट. आप उसको पूरी तरह से सील कर देते हैं. उसके बाद आप उसको धोइए, आप उसको पानी में लगाइए, आप उसको पोंछिए, कुछ भी कीजिए, इट इज नॉट गोइंग टू डैमेज. बिल्कुल खराब नहीं होगा. और वो पेपर जो है वो बिल्कुल भी, वो बिल्कुल, क्योंकि वो वार्निश के साथ उस पर जो कोट लग गया है वो पूरी तरह से प्रोटेक्टेड है, वो पूरी तरह से सील हो गया है. सो इट वोंट क्रिएट एनी हार्म. सो दैट इज व्हाई वार्निश. और ऊपर से एक चमक भी आ जाती है, एक लश्चर आ जाता है वार्निश लगाने से, अच्छा लगता है. सो दैट इज द थिंग. सो दीज आर बेसिकली थिंग्स. नाउ व्हाट आई वाज टॉकिंग अबाउट द ब्रशेस, द एप्लीकेशन. अब अप्लाई करने के लिए इन चीजों को, टू अप्लाई द वार्निश, टू अप्लाई द मॉड पॉच, टू अप्लाई जेसो, टू अप्लाई टेक्सचर, टू अप्लाई चॉप कलर्स, वी ऑल नीड ब्रशेस एंड द डैबर्स. अब ब्रशेस में कौन कौन से ब्रशेस की जरूरत होती है, दैट मैं आपको बताने लगी हूं अभी एकदम से. यस, दीज आर द फैन ब्रशेस. ये आपको नजर आ रहे होंगे, आप देखिए अच्छी तरह से देखिए. दीज आर फैन ब्रशेस, ठीक है. ये फैन ब्रशेस जो है ये अप्लाई करने के लिए बहुत इजी रहते हैं. इनको लेकर आप बहुत अच्छी तरह से इसको इस तरह से लेकर ऐसे दबा दबा कर आप इसको अप्लाई कर सकते हैं. और ये बिल्कुल जो भी आप अप्लाई करेंगे वो बिल्कुल एक जैसा रहेगा, बिल्कुल प्रॉपर जाएगा, एक जैसा उसमें चलेगा ये, ठीक है. सो ये आप उस तरह से आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, राइट. नाउ देन कम, उसके बाद हमारा आ जाता है फ्लैट ब्रश. उसके बाद आ जाता है हमारा ये फ्लैट ब्रश. विद द हेल्प ऑफ दिस फ्लैट ब्रश, फ्लैट ब्रश के भी कई तरीके हैं, कई तरह के आते हैं फ्लैट ब्रश. बड़ा फ्लैट ब्रश यूज कर सकते हो आप, छोटा फ्लैट ब्रश यूज कर सकते हो आप. डिफरेंट टाइप्स ऑफ फ्लैट ब्रश कैन बी यूज, ठीक है. फ्लैट ब्रश के साथ आप बड़ी बड़ी चीजों में आप इसको कलर करने के लिए आपका इजी रह जाता है. देन कम्स द रोलर. ये आपके रोलर है, राइट. दीज आर द रोलर्स ऑफ डिफरेंट साइजेस. ये रोलर्स क्यों है, ये आप जब अप्लाई कर रहे हो कागज को, अप्लाई कर रहे हो पेपर को ओवर द सरफेस, उससे धीरे धीरे रोल करते हुए उसको आगे लेके जाइए. सो दैट किसी भी तरीके का कोई लंप ना पड़े, पेपर बिल्कुल एज इट इज रहे, किसी भी तरीके से उसमें कोई भी बबली बबली सा ना हो जाए, किसी भी तरह का कोई गांठ ना आ जाए, एंड वो पेपर जो है वो बिल्कुल एकसार रहे आपके पास, राइट. फॉर दैट वी यूज अ रोलर. उसके लिए आप या तो इस तरह का रोलर भी यूज कर सकते हो जिसमें ऑलरेडी स्पंज लगा हुआ है, और यू कैन यूज अ रबर रोलर. आप रबर रोलर को भी यूज कर सकते हो. इंटरनेट बंद हो गया था. इंटरनेट क्यों बंद हो गया? स्पीड लो होगी ना. चल गया, चलो नए से स्टार्ट हुआ. सो दिस वाज द रोलर, ठीक है. ये मैंने आपको बता दिया, दिस वाज द रोलर. ओके, नाउ Now comes very important thing, that is the papers. हमने कौन कौन से पेपर यूज करने हैं वो हमने देखना है. और what accessories can we use? कौन कौन सी accessories हम यूज कर सकते हैं, कौन कौन से पेपर्स हम यूज कर सकते हैं, this we will do here. Like for that, सबसे बढ़िया जो पेपर्स होते हैं they are the tissue papers. डेकोपाज टिश्यूज अलग ही होते हैं, दे आर द डेकोपाज टिश्यूज कहते हैं उनको. दे आर बेसिकली ईदर ऑफ टू लेयर्स और ऑफ थ्री लेयर्स.
ये इस तरह के हैं, डिफरेंट डिजाइंस आपको मिल सकते हैं, यू कैन गेट डिफरेंट डिजाइंस, अलग अलग डिजाइंस आपको मिलेंगे, यू कैन गेट, आपको जो भी दिल करता है यू कैन ब्रिंग दैट डिजाइन। इट हैज गॉट थ्री लेयर्स, तीन लेयर होते हैं, मैं आपको बताती हूँ कैसे होते हैं तीन लेयर इसमें। सो इनको ही टिश्यू पेपर, अदरवाइज नॉर्मल टिश्यू पेपर्स आप जब मार्केट से लाते हैं दे आर बेसिकली वन लेयर, एक लेयर पेपर होते हैं, बट दिस डेकोपा टिश्यू दे हैव गॉट थ्री लेयर्स और टू लेयर्स। ये जो लेयर है ये व्हाइट लेयर इज देयर, दिस व्हाइट लेयर इज देयर। जब आप इस व्हाइट लेयर को बाहर निकालेंगे, इस व्हाइट लेयर को आप निकालते जाइए निकालते जाइए निकालते जाइए, देन यू विल गेट दिस पेपर, तब आपको ये जो अप्लाई करने वाला पेपर तब आपको मिलेगा, ठीक है। सो दिस इज बेसिकली द पेपर्स, द टिश्यू पेपर्स विच वी आर यूजिंग फॉर डूइंग डेकोपाज वर्क, डेकोपाज वर्क को करने के लिए दीज आर द टिश्यू पेपर्स विच वी आर डूइंग विच वी आर अप्लाइंग, राइट। उसके बाद जो है देन कम्स द राइस पेपर्स, देन कम्स द राइस पेपर्स, राइस पेपर्स में आपको बताती हूँ, आई कैन शो यू द राइस पेपर्स, राइस पेपर्स आपको कहीं से भी आप खरीद सकते हैं इसको, देर इज istibisti.com, istibisti.com से आपको ये राइस पेपर्स मिल सकते हैं, या डेकोपाज पेपर कुछ भी इनको आप कह सकते हो, यू कैन गेट इट फ्रॉम istibisti.com और इवन फ्रॉम द Amazon ऑल्सो। ये इस तरह के होते हैं, दीज आर दिस काइंड ऑफ अ पेपर, दिस काइंड ऑफ पेपर ये होते हैं, आप इससे अलग अलग डिजाइन आप इनके ले सकते हैं, दिस इज अनदर डिजाइन, दिस इज अनदर डिजाइन, ये डिफरेंट डिजाइन हमने लिए हैं, आप कोई भी डिजाइन ले सकते हैं, ये मोस्टली दो उसमें आते हैं, एक साइड में एक है, दूसरा पेपर ये है, दो डिजाइन है इसके, तो इस तरह से आप किसी भी डिजाइन के आप ये ले सकते हैं, दीज आर बेसिकली द राइस पेपर्स, इनको हम राइस पेपर्स बोलते हैं। सो यू कैन गेट इट फ्रॉम द Amazon और यू कैन गेट इट फ्रॉम istibisti.com, राइट। सो देन कम्स नॉर्मल कार्ड जो होते हैं, जैसे ये कार्ड था, ये कार्ड मुझे बहुत पसंद आया, इसमें फ्लावर बना हुआ है, सो यू कैन टेक आउट दैट फ्लावर, इस फ्लावर को आप निकाल सकते हैं, इस फ्लावर को आप निकाल लीजिए, उसके बाद इसको भी आप पेस्ट कर सकते हैं। सो विद द हेल्प, आपके पास कोई कार्ड है, आपके पास कोई मैगजीन है, आप उस मैगजीन को देखते देखते आपको कोई पिक्चर बहुत अच्छी लगी उस मैगजीन में से, सो यू कैन टियर ऑफ, आप उसको काट सकते हैं उस मैगजीन में से, काट कर आप उसे यूज कर सकते हैं। इट इज नॉट नेसेसरीली कि आपको यही टिश्यू पेपर या राइस पेपर ही यूज करना है, इवन द वॉल पेपर्स कई बार जो है बर्थडे के लिए आ जाते हैं, बर्थडे रैप करते हैं, गिफ्ट रैपर्स जो आते हैं आपके बर्थडे में, तो कई बार वो गिफ्ट रैपर्स आप उनको अच्छी तरह से रख दीजिए, उसके बाद यू कैन यूज दोस गिफ्ट रैपर्स, आप इन गिफ्ट रैपर्स को भी यूज कर सकते हैं फॉर मेकिंग डेकोपाज, डेकोपाज करने के लिए। ये भी डिफरेंट डिफरेंट, आप कोई भी आपकी इच्छा से कोई भी वो ला सकते हो, किसी भी उसका ला सकते हो, कोई भी डिजाइन आप ला सकते हो, एंड यू कैन यूज दीज। एंड देन द थर्ड थिंग इज यू कैन यूज प्रिंट आउट्स, आपको समझ लीजिए आजकल मोबाइल में कितने कुछ आ जाते हैं, कभी गुड मॉर्निंग मैसेजेस आ रहे हैं, या त्योहारों में मैसेजेस आ रहे हैं, हमें कुछ मैसेजेस बहुत अच्छे लगते हैं जिसमें फ्लावर्स बने हुए हैं, किसी में ट्रेडिशनल कुछ आर्ट बना हुआ है, कहीं पर कुछ दूसरा आर्ट बना हुआ है, सो वी कैन, ये जो है दीज आर द प्रिंट आउट्स, तो आप उनका प्रिंट आउट निकाल सकते हैं मार्केट से, आप प्रिंट आउट निकाल लीजिए, उसके बाद उन प्रिंट आउट से आप डेकोपाज कर सकते हैं, यू कैन डू द डेकोपाज विद दीज प्रिंट आउट्स, प्रिंट आउट के साथ आप डेकोपाज कर सकते हैं, आपकी अपनी इच्छा के मुताबिक आप कोई भी प्रिंट आउट ले सकते हैं, एंड यू कैन डू द डेकोपाज। मुझे फ्लावर्स बहुत पसंद है तो मैंने मोस्टली फ्लावर्स का ही लिया है, आप कुछ भी ले सकते हैं। देन आप, अगर आपका मन करे तो आप अपने डिजाइन खुद भी बना सकते हैं, like ये था, ये एक फ्लावर मैंने बनाया था, ये एक फ्लावर मैंने बनाया है और उसको ही मैंने कटआउट ले लिया है, उसकी ही मैंने कटिंग कर ली है, ठीक है ना। सो इसी का मैंने वो बना लिया, ये मैंने खुद एक वो किया है, वाटर कलर से किया है, दिस इज यू कैन से दिस इज यू कैन से मॉडर्न आर्ट टाइप ऐसे किया हुआ है मैंने, इसको भी हम, इसका भी हम लोग हम क्या कर सकते हैं, प्रिंट आउट ले सकते हैं, आप कुछ भी बना लीजिए,
You can make anything. You can make anything, and then you can take the printout of that also. Then comes the decoupage paper. These are the craft papers. Origami papers जो होते हैं ये आपके अलग अलग designs में भी मिलते हैं. छोटे छोटे origami papers और craft papers you can say. आप इनसे भी जो है वो कर सकते हैं. These are the origami papers. ये अलग अलग टाइप्स के आते हैं, इनसे भी आप कर सकते हैं. देन देयर आर एसेसरीज. आप किसी भी तरह की एसेसरीज यूज कर सकते हैं. मार्केट में कई तरह के एसेसरीज मिलते हैं, आप इनको लेके यूज कर सकते हैं. लाइक एक मैंने खोल के रखा हुआ है, दीज आर द स्मॉल स्ट्रॉबेरीज. आपने किसी के ऊपर लगाना है आप लगा सकते हैं. आपने कोई पर्ल्स लगाने हैं, कोई मोती लगाना है, इस टाइप से लेसेस मिलते हैं, पर्ल्स की लेसेस मिलती हैं. यू कैन यूज दोस पर्ल्स लेसेस ऑल्सो फॉर मेकिंग. ये है इसके अंदर है, दीज आर द पर्ल्स लेसेस एंड एवरीथिंग यू कैन यूज. तो ये डिफरेंट काइंड ऑफ एसेसरीज है. आप कितना सुंदर बना सकते हो, आप अपने डेकोपाच आइटम को कितना सुंदर बना सकते हैं. ये अलग अलग लेसेस है, दीज आर द लेसेस. देन दीज आर द ये है मास्किंग टेप है, दिस इज अ मास्किंग टेप. ये आपका मास्किंग टेप है, आप इस मास्किंग टेप को भी यूज कर सकते हो फॉर डूइंग द डेकोपाच वर्क. सो दीज आर द डिफरेंट काइंड ऑफ थिंग्स विच वी कैन यूज. हम लोग इनको यूज करके वी कैन डू द डेकोपाच वर्क, राइट. सो दिस इज एंड देन वी हैव देयर कम्स द फ्लावर्स. डिफरेंट काइंड ऑफ फ्लावर्स आर देयर ऑल्सो. आप इन फ्लावर्स को भी कहीं पर भी किसी भी जगह पर फ्लावर्स को लगा सकते हैं फॉर मेकिंग सम नेकलेसेस, फॉर मेकिंग सम ज्वेलरी. उनके लिए आप इनको यूज कर सकते हैं, इन फ्लावर्स को यूज कर सकते हैं, ठीक है ना. जिनको जिनसे हम लोग उससे भी हम लोग कई तरह की चीजें. सो दीज आर ऑल दीज मटीरियल्स आर बेसिकली टू डेकोरेट योर डेकोपाच आइटम. आपकी जो डेकोपाच आइटम है उसको आप किस तरीके से, कितने तरीके से डेकोरेट कर सकते हैं. सो ये था आज का हमारा बेसिक्स ऑफ डेकोपाच. किस तरह से हम लोग कल हम सीखेंगे अबाउट द टेक्निक्स ऑफ डेकोपाच. अब हम प्रॉपरली कल हम डेकोपाच बनाकर देखेंगे, एक एक सरफेस के ऊपर एक एक चीज लेकर. हाँ जी, थर्डली आप जिस किसी थिक अगर पेपर से आप कर रहे हैं तो आपको उस थिक पेपर को थोड़ा सा थिन बनाना होगा. अब उसको थिन बनाने के लिए हम क्या करेंगे, उसको थिन बनाने के लिए हम उसमें पानी यूज करेंगे. हम वी विल पुट वाटर इन इट. हम उसमें पानी यूज करेंगे, पानी से हम उसको थिन कर लेंगे उस चीज को. उसके बाद उसको हम उस सरफेस के ऊपर अप्लाई करेंगे, राइट. सो दिस वॉज द बेसिकली बेसिक्स ऑफ द दिस थिंग. एंड दिस वन थिंग लेफ्ट हो गया जो डैबर. डैबर आप स्पॉन्ज से बना सकते हो. इवन घर में कई बार स्पॉन्ज होता है तो आप इसको घर में भी डैबर बना सकते हो. नो नीड टू बाय द डैबर फ्रॉम आउटसाइड. आप उसको स्पंज को थोड़ा सा तोड़ लीजिए, उसमें आप एक छोटी सी तीली या टूथपिक भी फंसा सकते हैं. उसके बाद उसको रबर बैंड से रोल कर लीजिए, योर डैबर इज रेडी. सो यू कैन यूज दैट डैबर ऑल्सो फॉर डूइंग द वेरियस वर्क, वेरियस पर्पसेस. सो दिस वॉज अबाउट दिस थिंग, अबाउट द बेसिक्स ऑफ द डेकोपाच विच आई जस्ट टोल्ड यू टूडे. So tomorrow we'll start. This is just a necklace. This is just a neck piece. Just look at it. This we have done the decoupage. मैंने आपको जैसे बताया था कि मुझे flowers बहुत पसंद आते हैं. I really love flowers. I love flowers. मुझे flowers की pics बहुत अच्छी लगती हैं, बहुत भाती हैं मुझे flowers की pics. So इस तरह के flowers की pics के साथ जो है हम लोग बहुत अच्छे से वो कर सकते हैं, डेकोपाच को हम लोग पूरा कर सकते हैं, ठीक है ना. तो मैंने इसमें देखिए, ये मैंने प्लास्टर ऑफ पेरिस से भी बना सकते हैं या मैंने इसको मोल्डिट से बनाया है. मोल्डिट से मैंने पहले इसका बेस बना लिया है. मोल्डिट फेविक्रिल का ही एक प्रोडक्ट है, आप उससे बेस को बना लीजिए. उसके बाद आप उसके ऊपर जो है डेकोपाच कीजिए, ठीक है. उसके ऊपर आप डेकोपाच कर सकते हैं इजीली, आराम से आप इसके ऊपर डेकोपाच करेंगे. So it will give you this kind of a thing. Okay. So this was all about the basics of decoupage. That Kuldeep beta. That what kind of things we require to do the decoupage work. So ये हमारा हो गया basic decoupage का. कल हमने सीखा था कि जो essential decoupage के लिए चाहिए उनको हम कैसे बना सकते हैं घर में. At a very low cost, ठीक है ना जी.
तो आज आज हमने सीखा कि बेसिक्स क्या क्या है डेकोपाज के, कौन सा पेपर यूज करना है, कौन सा बेस यूज करना है, कौन से मटेरियल्स यूज करने हैं. सो दीज वर द बेसिक ऑफ द डेकोपाज. सो टुमारो वी विल लर्न द टेक्निक्स ऑफ डेकोपाज, हाउ वी कैन अप्लाई दीज थिंग्स. जो कल हमने दो दिन के वर्कशॉप में जो हमने सीखा वो हम किस तरह से अप्लाई करेंगे उन चीजों को, दैट वी विल लर्न in tomorrow's workshop. So tomorrow's workshop is going to be very very interesting and attractive, so please don't miss it, don't miss the workshop. Today I think maybe it's due to some work or something like that, some of you have missed it, no problem, you'll get this videos also, and I will give you the link of the YouTube. You can get it from the YouTube also, you can check these, you can see these. But tomorrow I am going to show you step by step, one by one step, how we can apply these techniques over surfaces, how we can do the decoupage actually, right? So be ready, be prepared for tomorrow. Tomorrow is going to be a very fruitful session, and tomorrow we are going to start the session at 4 o'clock. Today we started at 4:30, but tomorrow being it's a Sunday also, you people are free also, ghar ka kaam vagaira karke 2:30 baje tak hum log free ho jate hain, so we can take the class at 4 o'clock. So tomorrow at 4 o'clock we'll be meeting again for the third day of the decoupage workshop, where I am going to show you the techniques of decoupage, kaise techniques hote hain. Aur uske baad hum we are coming up with the worldly classes. हम लोग वर्ली आर्ट भी सिखाएंगे आपको, उसके लिए हम जल्दी ही अनाउंस करने वाले हैं, उसके लिए भी हम बहुत जल्दी ही अनाउंस करने वाले हैं डेट्स एंड द टाइमिंग्स. तो आप आई रखिए हमारे फेसबुक पेज के ऊपर, हम आपको फेसबुक पेज के ऊपर इंटीमेट करते रहा करेंगे. अगर आपने अभी तक हमारा हमारे चैनल को हमारी पेज को फॉलो नहीं किया है तो प्लीज आप फॉलो कीजिए, सो दैट यू कैन गेट ऑल दीज इंटीमेशंस. एंड ऑल दीज वर्कशॉप्स आर फ्री ऑफ कॉस्ट. We are not taking anything, because what we feel, we believe that art is for everybody. Art ko hum khareed nahi sakte hain, art ko hame aise hi dena hai. We can give art. Agar hum art denge tabhi hum art lenge. Art is not for sale. Aye sir, art is not for sale. So by these words I wind up the workshop today. मैं आज यहीं पर खत्म करती हूँ अपना वर्कशॉप, क्योंकि आज सिर्फ बेसिक्स बताने थे आपको. टुमारो विल हैव द टेक्निक्स, प्रॉपर टेक्निक, स्टेप बाय स्टेप टेक्निक ऑफ द वर्कशॉप. मटेरियल रिक्वायर्ड विल बी इंटीमेटेड टू यू, वो मैं आपको बता दूंगी कल आपको क्या क्या मटेरियल्स लेके बैठने हैं. एंड टुमारो विल डू दिस फॉर देन बाय बाय, टेक केयर ऑफ योर सेल्फ, बी सेफ एट होम. सो See you again tomorrow. Bye for now.